So let's start. So actually we have completed the first type of evolution topic, that is origin of life, and we just started second chapter today, that is called what? That is called evidences of evolution. Now in this evidences of evolution we were discussing the biogeographical evidences, matlab how the distribution of life on earth today, okay, proves evidence, yeah, proves evolution, hai na. So isi cheez ko sabit kar, how do we use it, because evidences ko kaise hum use karenge. To biogeography ka matlab kya hai? Distribution of life on earth, okay. So yesterday we were just discussing plate tectonics, and I will show you a screen today. So actually what are the plates, plates ka matlab kya hota hai, and how the continents were made. So yesterday we also saw a small video, hai ki nahi, about the plates. So that is why let us see this. Dekh rahe ho, is this screen visible to all of you? तो ये हमारे जो है बड़े बड़े प्लेट्स है, दिख रहा है? तो दीज आर बिग बिग प्लेट्स यू आर सीइंग हियर. ये जो बड़ा सा प्लेट है इसको कैरिबियन प्लेट बोलते हैं. ओके, ये जो बड़ा सा प्लेट है इसको कैरिबियन प्लेट बोल, पतला करते हैं लाइन. ओके, so this is called the Caribbean plate. So Caribbean plate में क्या क्या है आपका? देखो Caribbean plate ये जो है छोटा सा टुकड़ा, फिर ये आपका North American plate है, right? ये आपका Eurasian plate है, okay? The big chunks of land. ये Indian plate है, हमने देखा ये last आया पिटाया, okay? उसी तरह ये Arabian plate है, ये African plate है, okay? ये ऑस्ट्रेलियन प्लेट है, ओके, ये आपका जो स्कूटिया प्लेट है, साउथ अमेरिकन प्लेट, ओके, तापर पैसिफिक प्लेट एंड फिलिपिनो प्लेट, ओके, ये भी आपका ऑस्ट्रेलियन प्लेट है. इधर क्या है? इधर भी है एक्चुअली, बिकॉज आपको मालूम है अर्थ इज ए स्फीयर, तो एक्चुअली ये जुड़ा हुआ है, एंड सो ऑन. तो आप देखिए, in the early days all of them were in one land, okay? Ye sara ka sara juda hua tha, ikattha tha, and that was called what? That was called Pangea, okay? So usko hum Pangea bolte hain. Now the ओके, सो दिस इज कॉल्ड, तो ये तो आपका कॉम्बिनेशन है, ये थोड़ा थोड़ा अलग भी हो चुका है, बट एक्चुअली यस्टरडे वी सॉ इन आवर वीडियोस दैट क्या जो किस तरह से हमारा जो अर्थ है वो स्प्लिट हुआ, एंड दिस वाज द डायग्राम दैट वी वर डिस्कसिंग यस्टरडे, दैट द फर्स्ट लैंड, ओके, द फर्स्ट लैंड वॉज कॉल्ड वॉट? The first land was called Pangea, okay, and the first ocean, okay, first ocean was called Panthalassa, hai ki nahi? The first land was Pangea and first ocean was called Panthalassa. Understood? So this is what we had discussed yesterday. Now, ab ye jo hamara kya in the time Pangea broke into two lands. Okay, north chala gaya aapka kya Laurasia, and south mein aa gaya आपका गोंडवाना लैंड.
Fine. Then, actually, Fir Laurasia broke into Palearctic. तो आप जानते हो कि नहीं? Paleos का मतलब क्या होता है? Old world. Plus, Arctic is Arctic. Okay. तो Palearctic का मतलब क्या है? That part of the old world which is closed. Okay, that part of the old world close to Arctic. Okay, so that part of the old world that was close to Arctic Ocean. Okay, तो उसको हम लोग कहते हैं Palearctic. क्योंकि एक्चुअली जो कोलंबस है, कोलंबस के मैप में अटलांटिक के उस तरफ कुछ नहीं था. ओके, बिकॉज कोलंबस वाज द फर्स्ट मैन टू गो एंड सक्सेसफुली कम बैक फ्रॉम बियॉन्ड अटलांटिक, है कि नहीं? तो इसलिए लोगों को लगता था कि अटलांटिक ओशन के उस तरफ कुछ नहीं है. अंडरस्टूड? सो दैट इज व्हाई. बट जब कोलंबस ढूंढ के निकाले तो फिर उसको न्यू वर्ल्ड बोला जाता है. ओके, तो उसी तरह व्हाट इज नियार्क्टिक? नियार्क्टिक का मतलब है, ओके, तो नियो का मतलब क्या होता है? न्यू. ओके, सो प्लस आर्टिक, तो दैट पार्ट ऑफ द न्यू वर्ल्ड क्लोज टू द आर्कटिक ओशन. तो इसलिए ओल्ड वर्ल्ड में क्या क्या था आर्कटिक ओशन के पास, बताइए. व्हाट आर द टू कॉन्टिनेंट्स? द टू कॉन्टिनेंट्स वेर यूरोप एंड एशिया. ठीक है, तो यूरोप एंड एशिया ये दोनों आपके पैलियार्टिक रीम्स. एक्चुअली रीम्स शब्द किसने दिया था? रिम शब्द दिया था आपके किसने? पीएल स्क्लेटर ने एंड अल्फ्रेड रसेल वालेस ने उनको सपोर्ट किया था. तो उन्होंने दुनिया को 6 रिम्स में बांटा था. ओके, हम लिख सकते हैं इधर, यू कैन राइट हियर, अकॉर्डिंग टू पीएल स्क्लेटर. Okay, the world could be divided into 6 realms on the basis of bird population. Okay, the bird ke population ko ya bird distribution. On the basis of distribution of birds. ठीक है, तो birds के distribution के आधार पे हम इसको 6 reams में बांट सकते थे. Okay, now सुनो, यहां लिख लेते हैं, जगह नहीं होगा ना. चलिए, तो ये हम 6 रीम्स में बांट सकते थे. नाउ इट वॉज ऑल्सो सपोर्टेड बाय अल्फ्रेड रसेल वैलेस ऑन द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एनिमल on the basis of distribution of animals. ठीक है, तो उसको वालेस ने भी सपोर्ट किया. ठीक है जी, so that is why, तो दुनिया को 6 रीम्स में इन्होंने बांटा. क्लियर? तो कौन कौन से 6 रीम्स है ये हमने डिस्कस किया, एंड कैसे वो बने वो हमने डिस्कस किया. ठीक है, नाउ नियार्टिक मतलब न्यू वर्ल्ड. तो न्यू वर्ल्ड में कौन कौन से हैं बताइए? अमेरिका, यस, नॉर्थ अमेरिका,
North America and Greenland. ठीक है, एंड ग्रीनलैंड. मैं जनरल आइडिया दे देता हूं, वैसे छोटे मोटा कंट्रीज का डिटेल आप लोग उस प्लेट्स को देखकर आइडिया लगा सकते हैं. सो दीज टू आर मेनली देयर इन द क्या नियार्टिक रीम. उसके बाद नियो ट्रॉपिकल में है क्या साउथ अमेरिका, मेनली साउथ अमेरिका नियो ट्रॉपिकल में चला गया. ओके, एंड ऑस्ट्रेलियन में चला गया क्या ऑस्ट्रेलिया एंड नियर बाय आइलैंड्स. ठीक है, एंड नियर बाय आइलैंड्स. ठीक है, उसके बाद अफ्रीका में क्या था दोनों अफ्रीका प्लस मैडागास्कर प्लस इंडिया, ये सारे थे. ठीक है, तो ऑल ऑफ देम वर टुगेदर, बट फिर टूट के अलग हो गया कौन इंडिया, तो इंडिया फिर टूट के अलग हुआ एंड जाके पिटाया किधर यूरेशियन प्लेट पे. तो इंडिया केम एंड हिट द पैलियार्टिक रिम. तो इसीलिए तो अब ओरिएंटल में क्या आ जाता है, अब हम लोग इसको लिखेंगे इंडियन सब कॉन्टिनेंट. ओके, तो इंडियन सब कॉन्टिनेंट आ गया इधर ओरिएंटल रिम में. नाउ बच गया जो अफ्रीका, वो आ जाएगा इथियोपियन में. तो नाउ अफ्रीका एंड मैडागास्कर, तो ये आ जाएगा इधर. ठीक है, डू अंडरस्टैंड. सो इसीलिए ये जो चीजें हैं ये बेसिक्स हैं. ओके, सो नाउ वी विल प्रूव इट हाउ. ओके, तो हम इसको प्रूव करने का कोशिश करेंगे कि कैसे हुआ ये. ठीक है, सो लाइक दैट. नाउ तो अब इसको हम प्रूव करने का कोशिश करेंगे कि ये किस तरह से हुआ. क्लियर, चलिए. सो अब एक और फोटोग्राफ दिखाया जाए आपको. ठीक है, चलिए. सो Now we will go to our new screen. Now अब हम लोग कुछ लिखेंगे about this. तो कब ये सब हुआ इसको हम लोग लिख लेंगे and then we will try to prove it. Okay? तो when did it happen? And now we will try to give evidence. Okay? तो now this is the concept. So जो सबसे पहली बार जो है एक्चुअली दिस कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी वाज प्रपोज्ड बाय एंड्रियस या क्या अल्फ्रेड वेगनर, है कि नहीं. तो अल्फ्रेड वेगनर एक साइंटिस्ट हैं, इन्होंने ओके इस थ्योरी को प्रपोज किया था. ओके, तो ही प्रपोज दिस थ्योरी. बहुत बड़ा थ्योरी है ये, जनरली आप लोग ज्योग्राफी ज्योग्राफी में पढ़ोगे या फिर बेसिकली ये हम लोग जियोलॉजी में पढ़ते हैं. ओके, तो जियोलॉजी जो है वो उस पर ये लोग पढ़ेंगे. नाउ उसके अनुसार क्या व्हाट ही टोल्ड, दैट साइंटिस्ट बिलीव दैट दीज प्लेट्स हैव बीन मूविंग फॉर टू फॉर मिलियंस ऑफ इयर्स. इन फैक्ट 250 मिलियन इयर्स अगो आर सेवन कॉन्टिनेंट्स वेर ऑल ग्रुप टुगेदर इनटू अ सुपर कॉन्टिनेंट कॉल्ड पेंजिया. ठीक है, तो 250 मिलियन ईयर्स अगो हमारा पेंजिया बन गया था. अंडरस्टूड, सो पेंजिया वाज देयर 250 मिलियन ईयर्स अगो. उसके बाद क्या हुआ, वो फिर स्प्लिट हुआ. ओके, सो जस्ट बिफोर द डेज ऑफ डायनासोर्स, एक्चुअली दैट वाज द डेज ऑफ डायनासोर्स, तो आपका पेंजिया बना हुआ था. एंड ओशंस क्या था, सो जस्ट बिफोर द डेज ऑफ डायनासोर्स, इसको हम लोग नेक्स्ट पॉइंट बना लेते हैं.
Earth's continents are all connected. आप समझ रहे हो? Because the we believe, people believe that North America में dinosaurs का evolution हुआ and दुनिया भर में spread किया. How did they spread all over the world? Because the land was connected. है कि नहीं? Otherwise, how they will cross the oceans? समझ में? So that is the concept. So Pangaea, this huge supercontinent was surrounded by a gigantic ocean called Panthalassa. ठीक है? तो ये हमारा उनका belief है. Now, उसके बाद जो split हुआ land, okay? तो ये हम आपको दिखा रहे हैं एक और photograph. इधर गया. Now see this drawing. इसको हम लोग फ्रेम कर देते हैं. सो अब देखिए ये ड्राइंग देखिए. सो दिस इज योर पेंजिया एंड दिस ब्लू वन इज पैंथालासा. तो देखिए कहाँ कहाँ है. नॉर्थ अमेरिका, यूरोप, एशिया एंड नीचे कौन कौन है. अफ्रीका एंड अरेबिया, साउथ अमेरिका, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया एंड अंटार्कटिका. ठीक है? सो ये सब आइलैंड्स नीचे रह गए. ठीक है? अब फिर क्या हुआ, यहां से टूट हुआ. ये दो ऊपर चले गए, ये दो नीचे आ गए. ये देखिए टेथिस सी. टेथिस सी जो है वो क्या है वहां. तो इट वाज बिटवीन लॉरेशिया एंड गोंडवाना. तो टेथिस सी जो है वो बिटवीन लॉरेशिया एंड गोंडवाना है. एंड उसके जगह पर अब क्या है बताइए. ये सब याद है आपको? टेथिस सी के जगह पर अब क्या है बोलिए. माउंट एवरेस्ट. समझ रहे हो? तो टेथिस सी के ऊपर अभी है माउंट एवरेस्ट. बिकॉज इट वॉज रिप्लेस. जब इंडियन सब कॉन्टिनेंट आया और पिटाया तो माउंट एवरेस्ट केम. तो हाउ विल यू प्रूव दैट माउंट एवरेस्ट वॉज अंडर द ओशंस. Do you have any idea? ये सब आपको आना चाहिए था. आपका तो स्कूल में पूरा सिलेबस ही खत्म हो गया है. How will you prove that Mount Everest was under the oceans? तो actually Mount Everest में जो बर्फीले पीक्स है तो वहां बड़े बड़े जो है शार्क्स एंड अदर एनिमल्स का स्केलेटन मिला हुआ है. Okay, they have found frozen animals and skeleton from the Mount Everest. So how shark went on top of Mount Everest? Did somebody take that to eat? Bataiye, Mount Everest ke upar shark kahan se aaya? Wo kya mountaineering expedition mein gaya tha? Ya koi usko lekar gaya tha? Batao, itna bada shark ko to koi lekar nahi jayega. तो इसका मतलब वो एक दिन उसके नीचे था. ये है एविडेंस. नॉट ओनली शार्क, ऐसे बहुत सारे एविडेंसेस हमारे पास है कि जो एक्वाटिक एनिमल्स हैं बट माउंट एवरेस्ट के बर्फों में मिलते हैं. तो दिस प्रूव्स दैट वन डे इट वाज अंडर द ओशंस. है ना कि नहीं. चलिए सो विल कंटिन्यू. नाउ उसके बाद क्या हुआ. राइट नाउ उसके बाद जो नॉर्थ अमेरिका है वॉज लोकेटेड मच साउथ. ये आज का थ्योरी है. बिकॉज पीपल वी डोंट नो दीज थिंग्स. सो साइंटिस्ट बिलीव दैट नॉर्थ अमेरिकन कॉन्टिनेंट वॉज लोकेटेड मच फार्दर साउथ एंड ईस्ट ऑफ इट्स टूडेज पोजिशन. इन फैक्ट मच ऑफ नॉर्थ अमेरिका वॉज इन और नियर द ट्रॉपिक्स. हाउ डू साइंटिस्ट नो दिस. तो ये हमें जानने का अभी जरूरत नहीं है. ये जब आप पढ़ेंगे तो जानेंगे. सो दे हैव फाउंड फॉसिल्स फ्रॉम दिस टाइम. ओके द फॉसिल्स ऑफ ट्रॉपिकल प्लांट्स एंड एनिमल्स. द फॉसिल्स हैव बीन फाउंड इन कोल्ड रीजंस लाइक नॉर्थ डोकाटा, डाकोटा एंड ग्रीनलैंड. है कि नहीं. तो इसलिए हमारे पास फॉसिल एविडेंसेस है. ओके जियोग्राफी है कि कौन सा किधर मिलता था. ओके सो दैट इज द केस. बिकॉज in science you have to give evidence. Nobody is buying your story
अनलेस अंटिल यू प्रूव्ड द पॉइंट, समझ में। तो इसलिए कोई आपका बकवास खरीदेगा नहीं जब तक आप उसको नहीं क्या प्रूफ करेंगे। नाउ उसके बाद क्या हुआ देखो, 180 million years ago, ओके, सो 180 मिलियन ईयर्स अगो क्या हुआ, आप स्प्लिट हो गया लैंड पैंजिया। तो पैंजिया स्प्लिट हुआ एंड ऊपर चला गया कौन, नॉर्थ अमेरिका, एशिया एंड यूरोप, एंड साउथ अमेरिका, अफ्रीका, अरेबिया, इंडिया, एंटार्क्टिका नीचे रह गए। सो दैट इज व्हाई द पार्ट ऑफ द पैंजिया व्हिच वेंट नॉर्थ वाज कॉल्ड व्हाट, वाज कॉल्ड लॉरेशिया, एंड दैट पार्ट केम डाउन वाज कॉल्ड गोंडवाना लैंड। कब हुआ ये, 180 मिलियन ईयर्स अगो, ओके। सो दिस वाज द स्टोरी। एंड ये जो स्प्लिट है देख रहे हो, एक दो ओके तीन, इसको हम लोग कहते हैं ट्रिपल जंक्शन। फिर यहां से लैंड टूटेगा अगेन। इसको मैं एक बार दिखा देता हूं, फिर जब हम वो वीडियो देखेंगे तो फिर हमें समझ में आएगा एक्चुअली क्या हो रहा था। क्लियर। चलिए, सो व्हाट हैपेंड नाउ, अब जो पैंजिया है उसमें क्या था, ये स्प्लिट किया एंड इट गेव राइज टू व्हाट, योर लॉरेशिया एंड गोंडवाना लैंड। तो इसको कॉपी करते हैं। सो अबाउट 200 मिलियन ईयर्स अगो पैंजिया ब्रोक इनटू टू कॉन्टिनेंट्स, लॉरेशिया एंड गोंडवाना लैंड। लॉरेशिया वाज मेड अप ऑफ प्रेजेंट डे नॉर्थ अमेरिका, यूरोप एंड एशिया, ओके। गोंडवाना लैंड, ठीक है, नोटिस दैट, इसमें आप ध्यान दीजिए, नोटिस दैट एट दिस टाइम इंडिया वाज नॉट कनेक्टेड टू एशिया, समझ रहे हो, इंडिया वाज नॉट कनेक्टेड टू एशिया। The huge ocean of Panthalassa remained, but the Atlantic Ocean was going to be born soon with the splitting of North America from the Eurasian plate. So, जैसे ही North America Eurasia से अलग होगा, जन्म लेगा कौन सा समंदर, आपका Atlantic. Understood? तो इसलिए ये चीज को हम लोग हाईलाइट कर देते हैं। So इंडिया नॉट कनेक्टेड टू एशिया एंड जो अटलांटिक ओशन का जन्म इस तरह से होगा, ठीक है, 200 मिलियन ईयर्स अगो, ओके, लॉरेशिया, गोंडवाना लैंड, इस तरह से पैंजिया, पांथालासा, फाइन। And again, as I told you, evolution is a very good topic for KVPI Olympiads. Okay? तो इसलिए इसको अच्छे से पढ़ेंगे। Now, उसके बाद हम लोग जो जाएंगे, okay? तो now what happened? Now, उसके बाद split हुआ आपका triple junction, South America वाला split हुआ part, okay? And then आपका जो natural, because वहाँ जो ट्रिपल जंक्शन वाज फाउंड बिकॉज ऑफ थ्री वे स्प्लिट इन द क्रस्ट अलाउिंग मासिव लावा फ्लो, तो वहां बहुत सारा लावा आके जन्म हुआ, ओके। नाउ देन आपका 135 मिलियन ईयर्स अगो का स्टोरी डिस्कस करेंगे। तो उसमें क्या हुआ, सारे कॉन्टिनेंट्स टूट गए एंड अपने अपने डिरेक्शन में मूव करना शुरू किए, ठीक है। So let us write about it. Okay. Now about 135 Maya, Laurasia jo hai, okay, was still moving, and as it moved, it broke up into North America, Europe and Asia. टूट गया। Gondwana land also continued to spread apart and it broke up into continents of Africa, Antarctica, Australia,
South America, and the subcontinent of India, okay, Arabia started to separate from Africa as the Red Sea. ठीक है, तो ये होने लगा, तो देखा जाए. So ये हमारा 135 million years ago का story है. तो क्या हुआ इधर, अब आप देखिए, इसमें जो नॉर्थ अमेरिका अलग होके लेफ्ट मूव करने लगा, यूरोप एंड एशिया घूमने लगा, ये मूवमेंट है. इससे क्या हुआ, तो ये एक्चुअली चाइना है, समझ रहे हो, दिस इज साउथ ईस्ट चाइना. ये कहाँ अटैच था, नॉर्थ अमेरिका में. एक्चुअली ये हम लोग प्रूव करेंगे, सी हियर, देख रहे हो. तो एक्चुअली ये जो नॉर्थ अमेरिका है, दिस पार्ट, इट वॉज एसोसिएटेड विथ व्हाट, एशिया. तो इसीलिए यहाँ का जो पॉपुलेशन है, ये आपका जहां जहां गया वो कॉमन हो गया बाय दिस पॉपुलेशन. तो इसलिए आप देखिए, ये घूमेगा, तो जैसे ये घूमा तो ये आ गया नॉर्थ का जो ईस्ट साइड. तो दिस इज ईस्ट अमेरिका, ये ईस्ट साइड है ना, ये ईस्ट अमेरिका है. एंड ये जो पार्ट है, ये पूरा घूम के नीचे चला जाएगा, बिकॉज यूरोप ऊपर आएगा या नीचे जाएगा. तो इसलिए ईस्ट अमेरिका जो है एंड साउथ ईस्ट चाइना, तो ये सेम हो जाएगा. अंडरस्टूड, ये आपके सारे आइलैंड्स अलग अलग मूव करना शुरू किए, साउथ अमेरिका वेस्टवर्ड, अरेबिया नॉर्थ ईस्ट, इंडिया नॉर्थ, एंटार्क्टिका साउथ, ऑस्ट्रेलिया क्या साउथ ईस्ट, दे ऑल स्टार्टेड मूविंग. ओके, सो दैट इज द केस. तो इसीलिए हम लोग इधर लिख लेंगे, ये वेस्टवर्ड मूव कर रहा है. ओके, नाउ ये नॉर्थवर्ड्स, ये साउथ ईस्टवर्ड्स, ये साउथवर्ड्स, ये साउथ वेस्ट वर्ड्स. ओके, एंड अरेबिया जो है ये नॉर्थ वेस्ट, क्या नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट वर्ड्स, ये मूव करने शुरू किए. ओके सर, हाँ बोलो सर, अफ्रीका एंड अरेबिया और ऑस्ट्रेलिया दोनों तो सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं. नहीं, ये साउथ ईस्ट जा रहा है ना, ये इधर जाएगा, बिकॉज ये तो ऊपर जाएगा ना, ये नॉर्थ ईस्ट जा रहा है. इस लाइन को और सीधा करो, इस लाइन को सीधा करने से कहाँ जा रहा है, ये नॉर्थ ईस्ट जा रहा है, बट इस लाइन को सीधा करो, ये साउथ ईस्ट, ये यही रह जाएगा ना, ये और आगे जाएगा ना, ये इक्वेटर है, तो दिस इज इक्वेटर है कि नहीं, तो लाइक दैट. नाउ एक्चुअली इसमें बहुत डिटेल्स है, ये तो मैं आपको जस्ट मिनिमम पॉइंट्स बता रहा हूं, जस्ट वी आर राइटिंग द मेन पॉइंट्स, ताकि हमें बाद में समझ आए. अदरवाइज जैसे अभी बहुत सारे सुंदर चीजें हैं, अगर आप देखोगे जो मार्सुपियल्स, मार्सुपियल्स कहाँ मिलते हैं दुनिया में, बोलिए, आइदर यू विल फाइंड मार्सुपियल इन ऑस्ट्रेलिया और साउथ अमेरिका. हाउ हाउ दिस Did they swim all across the Pacific and Indian Ocean? क्या ये मुमकिन है? बताओ. Is it possible that they could have swam so far? तो just there was land bridge, इसलिए पहले communication था. And जब अलग हुआ तो क्या हुआ? तो they got better opportunities. है कि नहीं? तो जब वो अलग हुए तो जहां जहां उनको फेवर कंडीशन मिला वहां सर्वाइव किए, जहां नहीं मिला वहां से वो विलुप्त हो गए. अंडरस्टूड, चलिए. सो दिस इज द कंसेप्ट. तो अब ये सब मूव करने लगा. सो नाउ द प्लेट स्टार्टेड मूविंग एंड वी प्रोड्यूस द आइलैंड्स. ठीक है, सो दिस इज द ब्यूटिफुल कंसेप्ट ऑफ आवर अर्थ. ठीक है, नाउ किस तरह से मूव कर रहे हैं, एंड उसके बाद हमारा जो कंटिनेंट आके क्या प्रोड्यूस किया, आज के डेट में भी प्लेट्स मूव कर रहा है.
ओके अभी भी अकॉर्डिंग टू पीपल द प्लेट्स आर स्टिल मूविंग. नोटिस द पोजिशन ऑफ इंडियन सब कॉन्टिनेंट टूडे. इट मूव्ड हंड्रेड्स ऑफ माइल्स इन 135 मिलियन ईयर्स एट अ ग्रेट स्पीड ऑफ 4 इंचेस पर ईयर. ओके तो 4 इंचेस पर ईयर के स्पीड में मूव किया. द इंडियन प्लेट क्रैश्ड इनटू द यूरेशियन प्लेट विद सच ए स्पीड एंड फोर्स दैट इट क्रिएटेड द टॉलेस्ट माउंटेन रेंज ऑन अर्थ द हिमालयस. ओके नाउ व्हाट डू यू प्रिडिक्ट the world will look after 120 million years so etc etc. to ye to abhi chalo hum log yahan discuss karenge nahi. to isliye abhi bhi jo hai ye plates move kar raha hai. so this is my story. so now we will prove it. okay so isko hum log prove karenge in our next class. theek hai so we will prove it in our next class. तो प्लीज जॉइन फास्ट.